क्या आप जानते हैं अयोध्या में भगवान राम जन्मभूमि मंदिर बनने के बाद उसे 1000 सालों तक किसी भी रिपेयर की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आखिर ऐसा क्यों, चलिए जानते हैं। दोस्तों, इस मंदिर के निर्माण में किसी भी तरह का स्टील और ऑर्डिनरी सीमेंट का इस्तेमाल नहीं किया गया है। जहां नॉर्मल 3 स्टोरी बिल्डिंग का फाउंडेशन 15 से 20 फीट तक होता है, वहीं 3 स्टोरी स्ट्रक्चर वाले मंदिर का फाउंडेशन 40 फीट गहरा है। और इस नींव को भरने के लिए जिस मिट्टी का इस्तेमाल किया गया है वो अपने आप 38 दिन में स्टोन में कन्वर्ट हो जाता है। इस मंदिर के निर्माण में यूपी के मिर्जापुर और राजस्थान के बंसी पहाड़पुर का पिंक सैंड स्टोन और करोड़ मार्बल इस्तेमाल किया गया है, जिनका इस्तेमाल अशोक के स्तंभ, लाल किला और फतेहपुर सिकरी जैसे फोर्ट में किया गया था, जो आज भी मौजूद है।